आईफोन 14 और आईफोन 14 प्लस के दो स्मार्टफोन्स भी जिन्हें एप्पल इंक के जरिए डिजाइन तैयार और मार्केट किया गया है। ये आईफोन्स की 16वीं जनरेशन है, जो आईफोन 13 और आईफोन 13 मिनी के बाद है, और इनका ऐलान एप्पल पार्क में एप्पल इवेंट में किया गया था। कुपर्टिनो, कैलिफोर्निया 7 सितंबर 2022 को एला कीमत वाले आईफोन 14 प्रो और आईफोन 14 प्रो मैक्स के फ्लैगशिप्स के साथ। आईफोन 14 और आईफोन 14 प्लस में 6.1 इंच 15 सेंटीमीटर और 6.7 इंच 17 सेंटीमीटर डिस्प्ले पीछे वाले कैमरा में बेहतरीन और सैटेलाइट कनेक्टिविटी है। आईफोन 14 को 16 सितंबर 2022 को दस्तयाब किया गया था और आईफोन 14 प्लस को 7 अक्टूबर 2022 को दस्तयाब किया गया था और इसे iOS 16 के साथ लॉन्च किया गया था। आईफोन 14 और आईफोन 14 प्लस के प्री ऑर्डर्स 9 सितंबर 2022 को शुरू हुए। 7 आईफोन 14 प्लस एप्पल के लाइनअप में आईफोन 13 मिनी की जगह ले लेता है। ये 2017 में आईफोन 8 प्लस के बाद प्लस मान्यता को वापस लाने वाला पहला आईफोन है। रियासत-ए मुत्तहिदा में फरोख्त होने वाले आईफोन 14 और 14 प्लस मॉडल्स, ये आईफोन 14 प्रो और आईफोन 14 प्रो मैक्स मॉडल्स, फिजिकल के लिए स्पोर्ट छोड़ देते हैं। सम कार्स आईफोन 4 के सी डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स वेरिएंट के बाद ये पहला आईफोन मॉडल बनाता है जो मुल्टिक सम कार्ड हेडर के साथ नहीं आता है। 8 के आईफोन 13 का जानशीन 6.1 इंच और 5.4 इंच डिस्प्ले साइज के ऑप्शंस के साथ तरक्की में शुरू हुआ। ताहम कम कीमत वाले आईफोन 14 लाइनअप का कोई 5.4 इंच डिस्प्ले साइज ऑप्शन एप्पल के फार आउट इवेंट में सामने नहीं आएगा क्योंकि आईफोन 12 मिनी और आईफोन 13 मिनी दोनों की फरोख्त में नाकामी हो रही है, जिसकी बजाय नए पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। कम कीमत वाले आईफोन 14 लाइनअप में 6.7 इंच के डिस्प्ले साइज का बड़ा ऑप्शन शामिल किया जाएगा। 9 प्लस ऐलान के बाद कम कीमत वाले आईफोन 14 मॉडल के नए बड़े 6.7 इंच के वर्जन को आखिरकार आईफोन 14 प्लस का नाम दिया गया है, जिसे पहले जारी होने वाली अफवाहों के मुताबिक आईफोन 14 मैक्स का नाम दिया गया था। 11/12 ऐलान के बाद तरमीम आईफोन 14 और आईफोन 14 प्लस का बाज़ाबता तौर पर ऐलान एप्पल के फार आउट इवेंट में किया गया। साथ में आईफोन 14 प्रो, आईफोन 14 प्रो मैक्स, एप्पल वॉच सीरीज 8, एप्पल वॉच से दूसरी नस्ल, एप्पल वॉच अल्ट्रा, एयरपोड्स प्रो दूसरी नस्ल और 7 सितंबर 2022 को कैपर्टिनो, कैलिफोर्निया में एप्पल पार्क में फिल्माई गई वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए एप्पल फिटनेस जमा की एक नई ताज़ा कारी। 13-14 प्री ऑर्डर्स 9 सितंबर को शुरू हुए। आईफोन 14 के लिए सितंबर 16 और आईफोन 14 प्लस के लिए 7 अक्टूबर से दस्तयाब आईफोन्स के साथ हादसे का पता लगाने के झूठे मुसव्वर। तरमीम क्रैश डिटेक्शन आईफोन 14 में बनाया गया एक फीचर है जो कार के शदीद हादसात का पता लगाने के लिए डिज़ाइन किया गया है और उसका पता लगने के 20 सेकंड बाद खुद ब खुद हंगामी फ़ोन कॉल शुरू कर देता है जब तक कि सार्फ इसे मनसूख न कर दे। 16 उसके रिलीज होने के बाद से बहुत सी रिपोर्ट्स सामने आई हैं कि ये फीचर रोलर कोस्टर सवारी के दौरान खुद ब खुद ऑन हो गया था, उस हकीकत की वजह से कि सवारी तेज रफ्तारी से जाने के बाद अचानक रुक जाते हैं, इसी तरह काम करती है जिस तरह कार हादसा होता है। 17-18 आईफोन 14 और आईफोन 14 प्लस का डिज़ाइन आईफोन 13 से मिलता जुलता है, हालांकि अमेरिकी मॉडल से मिले फिजिकल समरी को हटा दिया गया है। आईफोन 14 और आईफोन 14 प्लस 5 रंगों में दस्तयाब हैं, ब्लू, पर्पल, मिडनाइट, स्टारलाइट और प्रोडक्ट है। 19 जामुनी रंग आईफोन 13 और आईफोन 13 मिनी पर इस्तेमाल होने वाले गुलाबी रंग की जगह ले रहा है। रंग का नाम नीला, जामुनी, आधी रात, स्टारलाइट, प्रोडक्ट रेड।
वजाहती तरमीम हार्डवेयर तरमीम iPhone 14 और 14 Plus की अंदरूनी स्टोरेज कॉन्फ़िगरेशन में दस्तयाब हैं 128 156 और 512 GB। उसमें 6 GB रैम है जो iPhone 13 और 13 मिनी मॉडल की 4 GB रैम के मुकाबले में इजाफा है। iPhone 14 और 14 Plus में धूल और पानी की मज़ाहमत के लिए वही IP68 दर्जा बंदी है जो उसके पेशवा थी। चपसी तरमीम iPhone 14 और iPhone 14 Plus एक चिप पर एप्पल A15 सिस्टम से इसमें टेक्नोलॉजी के साथ 6.1 इंच 15 सेंटीमीटर डिस्प्ले 2532x1170 पक्स की रेजोल्यूशन और 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ तकरीबन 460 ppi की पक्स कसाफत है। iPhone 14 Plus में इसी टेक्नोलॉजी के साथ 6.7 इंच 15 सेंटीमीटर डिस्प्ले है जिसकी रेजोल्यूशन 2778x1284 पक्स और तकरीबन 458 ppi की पक्स कसाफत है। दोनों मॉडल्स की आम चमक 800 निट्स तक है और ज़्यादा से ज़्यादा चमक 1200 निट्स तक है। कैमरे तरमीम iPhone 14 और 14 Plus में 3 कैमरों के साथ एक ही कैमरा सिस्टम मौजूद है। एक 12 एमपी 1.9 और दूसरी 12 अल्ट्रा वाइड 12 एमपी 2.4 कैमरा जिसमें चौड़े और सामने वाले कैमरों में iPhone 13 से ज़्यादा तेज एपर्चर होता है। सामने वाले कैमरे में भी पहली बार ऑटो फोकस होता है। 20 बैटरी तरमीम iPhone 14 20 घंटे वीडियो प्लेबैक फ्राहम करता है जबकि पल्स वेरिएंट 26 घंटे वीडियो प्लेबैक फ्राहम करता है। सॉफ्टवेयर तरमीम ये भी देखें iOS 16 iPhone 14 और 14 Plus iOS 16 के साथ भेजें। ये देखो